दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज की वीडियो फिर आपके लिए एक इंटरेस्टिंग लेके आया हूँ कि जिसे देख के आपका दिल भी खुश हो जाएगा। ये वीडियो हमारे कराची के इलाके की है जहाँ पे बिल्लियों की बहुत बड़ी कतार है और यहाँ पे लोग आते हैं और बिल्लियों को खाना वगैरह डालते हैं। आइए आपको वीडियो दिखाते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें ताकि हमारी रोज़ आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। आइए दोस्तों आपको वीडियो दिखाते हैं।